हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल शशिकांत मेडिकोज में। आज हम लोग बात करेंगे ट्रायंगल ऑन द बैक साइड फॉर ऑस्कल्टेशन। इसका लोकेशन देखेंगे। स्मॉल ट्रायंगुलर एरिया होता है बैक साइड में, बाउंड्री इनफीरियरली में होता है अपर बॉर्डर लेटिसमस डोर्साई का, मीडियली में लेटरल बॉर्डर ट्रेपीजियस का, लेटरल तरफ मीडियल बॉर्डर होता है स्कैपुला का। फ्लोर 5 और 7 रिब्स एंड रेम्बोइड मेजर। डायग्राम में देख सकते हैं हम लोग। मीडियली है ट्रेपीजियस मसल है, ये ट्रेपीजियस का लेटरल बॉर्डर और स्कैपुला का लेटरल साइड में, स्कैपुला का मीडियल बॉर्डर। लेटरल बॉर्डर है स्कैपुला का, मीडियल बॉर्डर है स्कैपुला का, और इनफीरियरली में लेटिसमस डोर्साई का अपर बॉर्डर। फीचर इसका क्या क्या होता है, ये वह एरिया है पीछे तरफ जो बड़ा मसल से कवर नहीं होता है। बेटर लिसनिंग साउंड होता है रेस्पिरेटर्स, लंग्स के लोअर लोब के एपेक्स का साउंड सुन सकते हैं। क्लिनिकल फीचर लेफ्ट साइड में कार्डियक ओरिफिस, स्टमक का इसके अंदर में होता है कार्डियक ओरिफिस, और इसोफेजियल ट्यूमर के लिए डिटेक्ट करने में मदद करता है। दैट्स इट फॉर टुडे। आज के लिए बस इतना ही। मुलाकात फिर से होगी आने वाले अगले वीडियो के दौरान। सो तब तक के लिए धन्यवाद।